ट्रेन के डिब्बों पर इस प्रकार की लाइनें क्यों बनी होती हैं? ट्रेन में सफर करते वक्त आपने रंगीन कोचों के साथ किसी किसी ट्रेन के कोच पर अलग अलग रंग की इस तरह की धारियों को भी देखा होगा, पर इनका मतलब क्या होता है? तो अगर किसी ट्रेन के डिब्बे पर पीले रंग की धारियां बनी हुई हैं, तो उसका मतलब है कि वह डिब्बा जनरल डिब्बा है और हरी रंग की धारियां जिस डिब्बे पर हो वह केवल महिलाओं के लिए होता है, और वहीं लाल और नीले रंग की धारियां जिन डिब्बों पर हो वह विकलांगों या मरीजों के लिए होता है। इसके अलावा ग्रे कलर के साथ लाल रंग से बनी पट्टियां फर्स्ट क्लास के डिब्बे को इंडिकेट करती हैं।